अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आप लोगों को लेकर आया हूँ गले के लिए सिरप और टैबलेट्स। ये दोनों किस काम आते हैं मैं आपसे बताऊँगा। सबसे पहले हमारा वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारा जो चैनल है उसे सब्सक्राइब कीजिए। तो ये आयुर्वेदिक प्रॉपर्टी मेडिसिन है। ये हनी और तुलसी बेस है। और कफ एंड थ्रोट इन्फेक्शन यानी कि गले में हिचकिच, गले में सूजन, गले में इन्फेक्शन और थूक सुटकने में दिक्कत उसे आसानी हो जाती है। और इसमें क्या क्या है, हनी है, तुलसी है, सूंठी है, मुलेठी है और बनस्पा है, पुदीना और पीपली। ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है गले की खराश के लिए, गले की सूखी और मलगमदार, ये दोनों खांसी के लिए। गले में थ्रोट इन्फेक्शन के लिए है, कफ थ्रोट इन्फेक्शन। तो आप लोग इसे ट्राई कीजिए। ये सिरप आपको दिन में 10-10 ml सुबह, दोपहर और रात। ये टैबलेट एक सुबह चूसनी है और एक शाम चूसनी है। तो मैंने आपको मेडिसिन के बारे में बताया था। तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। देखते रहिए, बने रहिए। आभार।